फ्रेंड्स, हाउ आर यू फ्रेंड्स। आज मैं बना रही हूँ कैपेचिनो कॉफ़ी और हम इसे बिटन कॉफ़ी भी बोलते हैं। मैं इसे रेस्टोरेंट स्टाइल और सीसीडी स्टाइल बना रही हूँ। आप इसे सिंपली घर पे बना सकते हैं, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं इसे बनाना। कॉफ़ी कैपेचिनो बनाने के लिए मैंने लिया है 1 बड़ी चम्मच कॉफ़ी पाउडर, 2 बड़ी चम्मच चीनी और 2 कप मिल्क। अब हम एक बड़े साइज का कप ले लेंगे और इसमें डालेंगे कॉफ़ी पाउडर। तो मैं यहाँ पे 2 कप कॉफ़ी बना रही हूँ। बड़े कप के लिए मैं 2 कप कॉफ़ी बना रही हूँ और थोड़ी सी कॉफ़ी हम गार्निशिंग के लिए रख देंगे। और इसमें डालेंगे चीनी। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इस तरह से। और अब हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच मिल्क। मिल्क हमें स्टार्टिंग में बिल्कुल थोड़ा सा डालना है, बस इसे मिक्स करने के लिए। तो यहाँ पे ये देखिए, तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये कॉफ़ी और चीनी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो अब हम इसमें 1 बड़ी चम्मच मिल्क और ऐड करेंगे। तो बस अब हम इसमें ज़्यादा मिल्क और नहीं ऐड करेंगे और इसे 8 से 10 मिनट तक इसी तरह से बीट कर लेंगे, जब तक हमारी कॉफ़ी की कलर बिल्कुल लाइट ब्राउन कलर ना हो जाए और ये बिल्कुल क्रीम के फॉर्म में ना आ जाए, तब तक हम इसे बीट करना है। तो यहाँ पे ये कॉफ़ी की कलर चेंज हो रही है, तो इसे इसी तरह बीट करते रहे 10 मिनट तक। और ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी कॉफ़ी की कलर चेंज हो गई है, पूरी बिल्कुल लाइट ब्राउन कलर की हो गई है और ये क्रीम के फॉर्म में बन गए हैं। तो इसे साइड में रख देंगे और इस मिल्क को हम बॉईल कर लेंगे। और ये देखिए, यहाँ पे मिल्क बॉईल हो गए हैं। तो अब हम इसे सर्व करेंगे। एक सर्विंग कप ले लेंगे और इसमें डालेंगे 1 चम्मच कॉफ़ी की क्रीम इस तरह से। और अब इसके ऊपर डालेंगे बिल्कुल गरम मिल्क। तो ये देखिए यहाँ पे, और इसे बिल्कुल हल्के हाथ से हम मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से इसे मिक्स कर ले। और अगर आपको हार्ड कॉफ़ी ज़्यादा पसंद है तो इसके ऊपर और थोड़ा सा क्रीम लगाएंगे हम। और फिर से इसके ऊपर बिल्कुल गरम गरम मिल्क ऐड करेंगे। और फिर से इसे अच्छे से बिल्कुल हल्के हाथ से हमें मिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं हमारी जो कॉफ़ी है उसके ऊपर बहुत अच्छी झाग बनी है और ये बिल्कुल क्रीम के फॉर्म में बनी है। तो इसी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। तो बस ये हमारी कॉफ़ी कैपेचिनो बनके रेडी है। तो अब हम इसे थोड़ा डेकोरेट कर लेंगे। तो इसके ऊपर डालेंगे थोड़ी सी क्रीम, कॉफ़ी की क्रीम। और अब हम इसके ऊपर बनाएंगे हार्ट शेप। तो ये एक पेपर लेंगे और इसमें बनाएंगे ये हार्ट शेप और इसे सीजर के हेल्प से हम कट कर लेंगे। ये बनाना बहुत इजी है। तो इस तरह से इसे कट कर ले। और अब इस पेपर को हम कॉफ़ी के कप के ऊपर रख देंगे और एक स्ट्रेनर लेंगे और इसमें डालेंगे ये कॉफ़ी पाउडर और स्पून के हेल्प से हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे पेपर के ऊपर। तो ये देखिए यहाँ पे, ये बहुत सिंपल है। आप इस कॉफ़ी कैपेचिनो की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और ये देखिए, यहाँ पे प्यारी सी हार्ट शेप बनके रेडी है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।